बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपकी गाड़ी भी क्रैंक कर रही है मगर स्टार्ट नहीं हो रही तो इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। इन वजूहात में एयर, फ्यूल, स्पार्क, मैकेनिकल टाइमिंग, इलेक्ट्रिकल टाइमिंग का डिस्टर्ब होना वगैरह शामिल है। तो आज की इस वीडियो में हम उन वजूहात के बारे में डिस्कस करेंगे जो गाड़ी की क्रैंक करने मगर स्टार्ट ना होने की वजह बनेंगे। इंजन के बेसिक से स्टार्ट करते हैं तो इंजन को स्टार्ट होने के लिए एयर, फ्यूल और स्पार्क की ज़रूरत होती है, मगर इसके साथ इन सब का टाइमिंग के साथ इंजन में दाखिल होना इंजन के स्टार्ट होने में अहम किरदार अदा करता है। इंजन टाइमिंग में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल टाइमिंग दोनों शामिल है। अगर ये सब प्रॉपर टाइमिंग से इंजन में दाखिल नहीं होंगी तो इंजन स्टार्ट नहीं होगा। तो डिस्कस करते हैं उन वजूहात के बारे में जिनकी वजह से इंजन क्रैंक करेगा मगर स्टार्ट नहीं होगा। नंबर 1, फ्यूल सिस्टम में खराबी। इंजन को स्टार्ट होने के लिए एयर, फ्यूल और स्पार्क की ज़रूरत होती है। फ्यूल सिस्टम में फ्यूल पंप का ख़राब होना, फ्यूल पंप का वीक होना, फ्यूल पंप का प्रेशर कम होना, फ्यूल लाइन का डिस्टर्ब होना या फ्यूल इंजेक्टर का ख़राब होना कॉमन प्रॉब्लम्स हैं। फ्यूल सिस्टम में आपको फ्यूल पंप का प्रेशर चेक करना होगा। अगर फ्यूल पंप का प्रेशर कम है तो इसका फ्यूल पंप ख़राब हो सकता है या फ्यूल फिल्टर चोक हो सकता है। अगर फ्यूल सिस्टम में ख़राबी है तो आपको फ्यूल सिस्टम से रिलेटेड ये तमाम चीज़ें चेक करना होंगी। अगर गाड़ी का फ्यूल सिस्टम ठीक है तो नेक्स्ट सिम्टम गाड़ी के एयर सिस्टम में खराबी। इंजन को स्टार्ट होने के लिए एयर, फ्यूल और स्पार्क की ज़रूरत होती है। एयर सिस्टम में एयर फिल्टर का चोक होना, थ्रॉटल प्लेट का गंदा होना, आईएसी वाल्व का चोक होना या वैक्यूम का लीक होना वगैरह शामिल है। नंबर 1, एयर फिल्टर का चोक होना। अगर गाड़ी का एयर फिल्टर चोक होगा तो इम्प्रॉपर एयर फ्यूल रेशो की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। इंजन को स्टार्ट होने के लिए एग्जैक्ट 14.7 ग्राम हवा और 1 ग्राम फ्यूल की ज़रूरत होती है। अगर ये रेशो डिस्टर्ब होगी तो इंजन स्टार्ट नहीं होगा। नंबर 2, थ्रॉटल प्लेट का गंदा होना। एक्सीलेटर पैडल प्रेस करने पर थ्रॉटल प्लेट ओपन हो जाती है जिससे इंजन में प्रॉपर अमाउंट में हवा दाखिल होती है। अगर थ्रॉटल प्लेट गंदी होगी तो इंजन में प्रॉपर अमाउंट से हवा दाखिल नहीं होगी और गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। नंबर 3, आईएसी वाल्व का चोक होना। इंजन की आइडल कंडीशन में हवा आईएसी वाल्व से होकर इंजन में दाखिल होती है। अगर आईएसी वाल्व चोक या ख़राब होगा तो प्रॉपर अमाउंट में इंजन में हवा दाखिल ना होने की वजह से इंजन स्टार्ट नहीं होगा। इस प्रॉब्लम को चेक करने के लिए आपने एक्सीलेटर पैडल को फुल प्रेस करके गाड़ी को स्टार्ट करना है। अगर गाड़ी स्टार्ट हो जाए तो इसका आईएसी वाल्व चोक है। नंबर 4, वैक्यूम का लीक होना। वैक्यूम का लीक होना इंजन के स्टार्ट ना होने की वजह बनेगा क्योंकि ये एयर फ्यूल रेशो को डिस्टर्ब करेगा। अगर वैक्यूम सिस्टम में ज़्यादा लीकेज होगी तो ये इंजन को स्टार्ट नहीं होने देगा और अगर वैक्यूम सिस्टम में माइनर लीकेज होगी तो ये रफ आइडलिंग जैसे सिम्टम की वजह बनेगा। थर्ड सिम्टम, इग्निशन कॉइल का ख़राब होना। इग्निशन कॉइल 12 वोल्ट करंट को हाई वोल्टेज करंट में तब्दील करके स्पार्क प्लग के ज़रिए सिलेंडर में मौजूद एयर फ्यूल मिक्सचर को जलाती हैं। अगर इग्निशन कॉइल ख़राब होंगी तो स्पार्क ना होने की वजह से एयर फ्यूल मिक्सचर बर्न नहीं होगा और गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। कॉइल सिस्टम में सीओपी यानी कॉइल ओवर प्लग सिस्टम, वेस्ट प्लग सिस्टम और डिस्ट्रीब्यूटर इग्निशन सिस्टम शामिल है। फॉल्ट को डायग्नोज करने से पहले आपको इल्म होना चाहिए आप किस सिस्टम पर काम कर रहे हैं। फोर्थ सिम्टम, स्पार्क प्लग का ख़राब होना। स्पार्क प्लग एयर फ्यूल मिक्सचर को बंद करने के लिए हाई स्पार्क प्रोवाइड करता है। अगर स्पार्क प्लग ख़राब होंगे तो ये इंजन के स्टार्ट ना होने की वजह बनेंगे। नंबर 5, कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर या क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर का ख़राब होना। कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर ईसीएम को कैमशाफ्ट की पोजीशन बताता है। ईसीएम इस डेटा की हेल्प से वाल्व के ओपन और क्लोज होने की टाइमिंग को मालूम करके सिलेंडर में फ्यूल ऐड करता है, जबकि क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर ईसीएम को पिस्टन की पोजीशन बताता है। ईसीएम क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर के डेटा की हेल्प से सिलेंडर में मौजूद एयर फ्यूल मिक्सचर को जलाने के लिए स्पार्क प्रोवाइड करता है। अगर ये सेंसर ख़राब होंगे तो फ्यूल और स्पार्क ना होने की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। नंबर 6, मैकेनिकल टाइमिंग का ख़राब होना। कैमशाफ्ट और क्रैंकशाफ्ट दोनों एक दूसरे से चेन या बेल्ट के जरिए जुड़ी होती हैं। क्रैंकशाफ्ट के रोटेट करने से कैमशाफ्ट रोटेट करती है। कैमशाफ्ट के घूमने से वाल्व ओपन और क्लोज होते हैं और सिलेंडर में एयर फ्यूल मिक्सचर दाखिल होता है। अगर बेल्ट या चेन टूट जाएगी तो वाल्व ओपन और क्लोज नहीं होंगे और सिलेंडर में एयर फ्यूल मिक्सचर दाखिल नहीं होगा जिससे इंजन स्टार्ट नहीं होगा। नंबर 7, इलेक्ट्रिकल टाइमिंग का इनकरेक्ट होना। इलेक्ट्रिकल टाइमिंग में एयर, फ्यूल और स्पार्क का टाइमिंग के साथ इंजन में दाखिल होना इलेक्ट्रिकल टाइमिंग कहलाता है। इलेक्ट्रिकल टाइमिंग को ईसीएम सेट करता है। ईसीएम कैमशाफ्ट और क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर के डाटा की हेल्प लेता है। अगर ये सेंसर ख़राब होंगे तो टाइमिंग आउट होने की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। नंबर 8,
सेंसर्स का ख़राब होना। इंजन के तमाम सेंसर गाड़ी के स्टार्ट होने में अहम किरदार अदा करते हैं। ये ईसीएम को इंजन में दाखिल होने वाली हवा और एग्जॉस्ट से निकलने वाली गैसेस के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। ईसीएम इन सेंसर के डेटा की हेल्प से इलेक्ट्रिकल टाइमिंग, अमाउंट ऑफ फ्यूल और स्पार्क डिसाइड करके इंजन को स्टार्ट करता है। अगर ये सेंसर ख़राब होंगे तो गाड़ी क्रैंक करेगी मगर स्टार्ट नहीं होगी। नंबर 9, ईसीएम का ख़राब होना। ईसीएम गाड़ी के इंजन का ब्रेन है। ये डिसाइड करता है इंजन में कब एयर, फ्यूल और स्पार्क प्रोवाइड करना है। अगर ईसीएम ख़राब होगा तो गाड़ी क्रैंक करेगी मगर स्टार्ट नहीं होगी। नंबर 10, एंटी थेफ्ट सिस्टम का ख़राब होना। मॉडर्न गाड़ियों में ये एक हिफाजती फीचर है। ये गाड़ी को स्टार्ट नहीं होने देता। इसमें गाड़ी की चाबी ईसीएम से मैच होती है। कोई दूसरी चाबी से गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। स्विच ऑन करने पर अगर क्लस्टर मीटर में सिक्योरिटी लाइट ऑन है तो इसका मतलब एंटी थेफ्ट सिस्टम में खराबी है। ये सब रीज़न थे गाड़ी की क्रैंक करने मगर स्टार्ट ना होने से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। फॉर मोर वीडियोज़, लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन।